Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. First of all students, take 31, 8, 20, then days today Monday. Okay, आज फिर से हम आपको साउंड ऑफ आई करवाएंगे. ING इंग. ओके, आई की साउंड आपको पता है ई होती है और एन की साउंड न और जी की साउंड ग. तो क्या बना? इंग. इंग. तो आपको यहाँ पे सभी बॉक्सेस में देखो फर्स्ट जो हमारा अल्फ़ाबेट है वो सभी में अलग अलग लिखा हुआ है, और लेकिन जो पीछे के अल्फ़ाबेट्स हैं यानी जो 3 लेटर वर्ड्स को ज्वाइन करके लिखा हुआ है वो सेम है. ING इंग. इंग. ओके, सो लेट्स वी स्टार्ट. आर. आर की साउंड क्या होती है बताओ? र. वेरी गुड. र इंग रिंग. र इंग रिंग. और डब्ल्यू की साउंड क्या होती है? व. व इंग विंग. व इंग विंग. यहाँ पे देखो, यहाँ पे 2 अल्फ़ाबेट्स हैं, टी और एच. तो टी की साउंड क्या होती है? ट. और एच की साउंड ह. तो क्या बना? थी इंग थिंग. थिंग. एस. एस की साउंड होती है स. स इंग सिंग. स इंग सिंग. इसमें भी देखो यहाँ पे 2 लेटर्स लिखे हुए हैं, बी एंड आर. बी की साउंड क्या होती है? ब. और आर की साउंड होती है र. ब्र. इसको हमें एक साथ पढ़ना है. ब्र. ING इंग. ब्रिंग. ब्रिंग. यहाँ पे देखो 3 लेटर्स लिखे हैं, STR. एस की साउंड स, टी की साउंड टी और आर की साउंड र. अब हम इन तीनों साउंड्स को एक साथ पढ़ेंगे. स्ट्र. जैसे आपने ING इंग तीनों साउंड को एक साथ पढ़ा था, ऐसे ही स्ट्र इंग स्ट्रिंग. देखो क्या बना? स्ट्रिंग. सो हम एक बार फिर से पढ़ते हैं. ओके, र इंग रिंग रिंग. विंग विंग. थिंग थिंग. सिंग सिंग. ब्रिंग ब्रिंग. द लास्ट इज स्ट्रिंग स्ट्रिंग. ओके बच्चों, ये आपको अपने बुक में पेज नंबर 23 पे आपको साउंड ऑफ वोवल आई के ING इनके वर्ड्स आपको रीड करने हैं. कॉपीराइट नहीं करना है आपको, ओनली रीड करना है. ओके.